एक छोटा सा भोला पप्पी केदारनाथ मंदिर घूमने जाता है। चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़, ठंडी हवा और बर्फ जमी होती है। पप्पी धीरे धीरे पहाड़ की चढ़ाई करता है। वो बहुत उसे आगे बढ़ने की ताकत देती है। अचानक उसका पैर फिसल जाता है और वो एक बहुत गहरी खाई में गिर जाता है। कुछ समय बाद पप्पी को सपना सा दिखाई देता है। उसके सामने भोलेनाथ प्रकट होते। भोलेनाथ पप्पी के सिर पर हाथ रखते हैं और उसे आशीर्वाद देते हैं। तभी पप्पी को होश आ जाता है। वो सुरक्षित होता है। पप्पी हाथ जोड़कर अपने घर की ओर चला जाता है। ऐसे ही कहानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब